अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्वीट हेल्थ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, मौसम तब्दील होने की वजह से तकरीबन हर शख्स नज़ला, जुकाम, खांसी, गले में बलगम का अटकना, दिमाग से रेशा गिरना, सर दर्द और बुखार जैसे अमराज में मुब्तला हो जाते हैं। क्योंकि मौसम सरमा में बारिश कम होती है, जिसकी वजह से हवा में आलूदगी का तनासब बढ़ जाता है, जो इन वबाई बीमारियों की वजह बनता है। इसकी दूसरी बड़ी वजह है बीमारी बेएहतियाती। मौसम क्योंकि ठंडा हो जाता है, लेकिन हम मौसम गर्मा की रूटीन को जारी रखते हैं, ठंडे पानी का इस्तेमाल करते हैं और आइसक्रीम भी खाते हैं। मौसम ठंडा हो जाता है मगर हम गर्म कपड़ों का इस्तेमाल नहीं करते, जबकि बाजारी ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल भी जारी रखते हैं। ये सब ऐसी वजूहात हैं जो गले में खराश, सीने की जकड़न, नज़ला, खांसी और जुकाम की वजह बनते हैं। अगर आप इन अमराज में मुब्तला हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही आसान और 100% असर करने वाला घरेलू इलाज बताऊंगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस इलाज को बनाने के लिए चाहिए 1.5 कप पानी। 1.5 कप पानी को चूल्हे पर रखें। अब इसमें 1 चम्मच लेमन ग्रास, 1 इंच के बराबर अदरक का टुकड़ा, 1 चुटकी दालचीनी का पाउडर डाल के पका लें। और जब पानी 1 कप बच जाए तो इसको उतार कर छान लें और इसमें 1 बड़ी चम्मच शहद और 1 छोटी चम्मच लेमन का रस डालकर दिन में 2 बार पी लें। इस इलाज को इस्तेमाल करने से सीने में जमी हुई बलगम, गले की खराश, सर दर्द, बुखार, खांसी, नज़ला इंशाल्लाह सब एक रात में ही ठीक हो जाएगा। ये इलाज छोटे बड़े सबके लिए ही मुफीद है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। इसको एक बार लाजमी इस्तेमाल करें। नाज़रीन, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। मजीद ऐसी ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।